Hello everyone, welcome to Kids Mom and Teacher. Today we are going to learn 20 animals name with the spelling Hindi and English both. So let's start. Cow, COW, cow. काव को हिंदी में कहते हैं बच्चों गाय, जिसका दूध मीठा होता है। पीते हैं ना सभी? यस। गोट, GOAT, गोट। गोट को हिंदी में कहते हैं बच्चों बकरी। हॉर्स, HORSE, हॉर्स। हॉर्स को हिंदी में कहते हैं घोड़ा। देखा है ना? कैट, CAT, कैट। कैट को हिंदी में कहते हैं बच्चों बिल्ली। देखिए सभी ने? यस। डोंकी, DONKEY, डोंकी। डोंकी को हिंदी में कहते हैं गधा। डॉग, DOG, डॉग। डॉग को हिंदी में कहते हैं बच्चों कुत्ता, जो वफादार होता है। रैबिट, RABBIT, रैबिट। रैबिट को हिंदी में कहते हैं खरगोश। कैमल, CAMEL, कैमल। कैमल को हिंदी में कहते हैं बच्चों ऊंट। ऊंट को रेगिस्तान का जहाज कहते हैं। टाइगर, TIGER, टाइगर। टाइगर को हिंदी में कहते हैं बच्चों बाघ, जो हमारा नेशनल एनिमल भी है। टाइगर। डियर, DEER, डियर। डियर को हिंदी में कहते हैं हिरन या हिरण। जेब्रा, ZEBRA, जेब्रा। जेब्रा को हिंदी में कहते हैं जेब्रा या बनीला गधा। मंकी, MONKEY, मंकी। मंकी को कहते हैं बच्चों बंदर। एलिफेंट, ELEPHANT, एलिफेंट। एलिफेंट को हिंदी में कहते हैं बच्चों हाथी। बियर, BEAR, बियर। बियर को हिंदी में कहते हैं बच्चों भालू। स्नैक, SNAKE, स्नैक। स्नैक को हिंदी में कहते हैं बच्चों सांप। डर लगता है ना सांप से? फॉक्स, FOX, फॉक्स। फॉक्स को हिंदी में कहते हैं बच्चों लोमड़ी, चतुर लोमड़ी। कहानी सुनी है ना आपने? चतुर लोमड़ी। जैकल, JACKAL, जैकल। जैकल को हिंदी में कहते हैं बच्चों गीदड़। याक, YAK, याक। याक को याक ही कहते हैं। स्क्वेरल, SQUIRREL, स्क्वेरल। स्क्वेरल को हिंदी में कहते हैं बच्चों गिलहरी। देखिए ना? ऑक्स, OX, ऑक्स। ऑक्स को हिंदी में कहते हैं बैल। रिपीट अगेन एंड अगेन। थैंक यू। Thanks for watching this video. Like, share and subscribe the channel.